Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ बैंग बैंग चिकन। बैंग बैंग चिकन हम 3 स्टेप्स में बनाएंगे। सबसे पहले फर्स्ट स्टेप पे आ जाते हैं। हमें चाहिए इसके लिए 250 ग्राम्स बोनलेस चिकन, ऐसे क्यूब में कटा हुआ। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे इसमें। रेड चिली सॉस 1 टीस्पून, ये 1 टीस्पून गार्लिक पेस्ट, 1 टीस्पून ये ब्लैक पेपर पाउडर और 1 टीस्पून यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ ड्राइड बेसिल लीव्स। सबसे पहले हम अपनी चिकन को मैरिनेट करेंगे इन सारी चीज़ों के साथ। चिकन में मैं डाल रही हूँ नमक, काली मिर्च पाउडर, रेड चिली सॉस, ड्राइड बेसिल और ये गार्लिक पेस्ट। इस सबको मिक्स करके हमें 15 से 20 मिनट के लिए मैरिनेट होने देना है। चिकन यहाँ पर हमारा मैरिनेट हो गया है। अब हम इसको कोट करेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है ये 3 टेबलस्पून मैदा और 3 टेबलस्पून ब्रेड क्रम्स। इसको मैं दोनों को मिक्स करूँगी। इसको मिक्स करके साइड पे रख देते हैं। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ ये आधा कप दूध। इसमें मैं डालूँगी 1 अंडा। इसको हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे। ये अंडा और दूध मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है और ये ब्रेड क्रम्स और ये मैदा भी मिक्स हो गया है। अब मैं उठाऊंगी ये अपना हमारा चिकन का पीस। सबसे पहले हम इसको अंडे और दूध के मिक्सचर में डिप करेंगे और इसको ऐसे ये ब्रेड क्रम्स और मैदे के बैटर में ऐसे कोट करेंगे। इसको हमें 2 बार कोट करना है। वापस से हम इसको फिर से ये अंडे और दूध के बैटर में डिप करेंगे और ये ड्राई मैदा और ब्रेड क्रम्स जो है इसको कोट करेंगे। इसी तरह से मैं ये सारे चिकन के पीसेस पहले इस बैटर में डुबाऊंगी अंडे और दूध के। फिर ये ड्राई मैदा और ब्रेड क्रम्स के इसमें रोल करूँगी। फिर से इसमें और दूसरी बार ये मैदा और ब्रेड क्रम्स लगा के मैं ये सब चिकन के पीसेस इसी तरह से करूँगी। फिर हम इसको फ्राई करेंगे। चिकन को मैंने डबल कोट कर लिया था। अब हम इसको फ्राई करेंगे। ऑयल भी अब हमारा गर्म हो गया है। एक एक पीस उठा के हम इसमें डालते जाएंगे। इसको हम क्रिस्पी और क्रंची होने तक फ्राई करेंगे। चिकन हमारे अच्छे से क्रिस्पी गोल्डन फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसको टिश्यू पेपर पे निकाल लेती हूँ। इसी तरह पूरी चिकन में फ्राई कर लूँगी। फिर इसके बाद हम बनाएंगे इसकी बैंग बैंग सॉस। चिकन हमारी क्रिस्पी फ्राई हो चुकी है। अब हम आ जाते हैं अपने बैंग बैंग सॉस की तरफ। बैंग बैंग सॉस के लिए मैं ले रही हूँ 1 टेबलस्पून चिली सॉस। इसको सिर्फ चिकन को हमने इसमें टॉस करना है। अभी इसका कुकिंग हो गई है कंप्लीट। हाफ कप मेयोनीज, और ये हाफ कप मैं ले रही हूँ अपनी बनाई हुई थाई स्टाइल स्वीट चिली सॉस। इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और अपनी चिकन को अब इसमें डाल के कोट करेंगे। चिकन हमारी बहुत ही क्रिस्पी बनी है बाहर से और अंदर से जूसी है। इसको क्योंकि हमने डबल कोट किया है इसके लिए बाहर से बहुत ही क्रंची और क्रिस्पी है। इसको भी हल्के से मिक्स करेंगे। और सर्व करेंगे।
मैं यहाँ पर बैंग बैंग चिकन को सर्व कर रही हूँ गार्लिक राइस के साथ। आप इसको एज अ स्टार्टर भी सर्व कर सकते हैं। गार्लिक राइस की रेसिपी का वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे फीडबैक देना ना भूलिए। और हमेशा की तरह मेरी रेसिपी को लाइक, शेयर और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।